हेलो दोस्तों वॉशिंग मशीन आज के टाइम में यूज तो सभी करते हैं। लेकिन एक ट्रिक है जो कस्टमर को 90% मालूम नहीं है। वो ट्रिक क्या है दोस्तों? वॉशिंग मशीन में इस प्रकार की ग्रिप लाइन होती है और ये ग्राहकों को पता नहीं होता ये किस लिए होती है। तो दोस्तों इनका मैं आपको बताऊं कि यूज क्या होता है कि जैसे कि हमारे कूलर वगैरह कपड़ों में जो है मैल रह जाता है, तो उससे अगर आप इस पे फेरोगे, इस तरह रफ करोगे, तो उससे जो है कि कपड़ों का मैल गंदगी निकल जाती है बड़ी आसानी से। तो इनका यूज इसीलिए है। अगर आपको ये चीज मालूम है तो कमेंट करके बताएं। वैसे ज्यादातर इस चीज की जानकारी बहुत ही कम कस्टमरों को है।